हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल ब्यूटीफुल यू। मैं दिव्या मिश्रा। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने खांसी को घरेलू तरीके से कैसे पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज के इस समय में प्रदूषण से भरा वातावरण है और इस वातावरण में लोग सर्दी, जुकाम, खांसी जैसी समस्याओं से पीड़ित हो जा रहे हैं। देखा जाए तो ये गंभीर समस्या नहीं है, लेकिन समय पर इसका इलाज नहीं किया जाए तो यह समस्या काफ़ी तकलीफदेह हो सकती है। ऐसे में कुछ खांसी पुरानी हो जाती है, जिसके कारण राहत मिल पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए बाज़ार में बहुत सारे केमिकल युक्त दवाओं का भी लोग इस्तेमाल कर लेते हैं लेकर के, और ऐसे में शरीर को साइड इफ़ेक्ट हो जाता है। यदि आप खांसी जैसी समस्या से राहत पाना चाहते हैं तो उसके लिए आयुर्वेदिक दवाओं का इस्तेमाल करें, क्योंकि आयुर्वेदिक दवाओं का किसी भी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। इसलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे घरेलू नुस्खे बताऊंगी जिससे आपकी खांसी में तुरंत राहत मिल जाएगा। न्यू व्यूअर्स सब्सक्राइब करें ब्यूटीफुल यू को एंड बेल आइकॉन को प्रेस करें। दोस्तों, किसी भी तरह की खांसी को शांत करने के लिए अदरक का रस बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। ऐसे में यदि आपको खांसी की समस्या परेशान करने लगती है तो इससे तुरंत राहत पाने के लिए आप सौंठ का उपयोग भी कर सकते हैं, क्योंकि सौंठ जो कच्ची रॉ अदरक होती है उससे भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। सौंठ कहते हैं जो जिंजर ड्राई हो जाती है। जब भी आपको खांसी उठे तो आप सौंठ या अदरक के टुकड़े को दांतों के तले दबाते हुए इसके रस को धीरे धीरे निगलें। ऐसा करने से आप अचानक उठने वाली खांसी से तुरंत राहत पा सकेंगे। यदि आप शहद के साथ अदरक के रस को मिलाकर रात में सोने से पहले और खाली पेट सुबह के समय सेवन करेंगे तो आपको खांसी की समस्या से राहत मिल जाएगी। इसका सेवन आपको कम से कम 4 से 5 दिन लगातार करना है, ताकि इस समस्या को आप जड़ से ख़त्म कर सकें। गाइज, ये काली खांसी जैसी भयंकर बीमारी को भी दूर कर देती है। गाइज, अगर आपको सूखी खांसी है तो आपको मुलैठी का पाउडर लेना है। 1 कप पानी लेंगे, उसमें 1 चम्मच मुलैठी का पाउडर डालेंगे, उसको आप बॉयल करेंगे और जब वो आधा कप रह जाए तब आप उसको रात को सोने के टाइम पिएंगे। ये भी आपको 1 वीक कम से कम करना है। इससे आपको सूखी खांसी में काफ़ी आराम मिलेगा। आपका जो सूखा कफ है वो बाहर निकल जाएगा ढीला होके, और आपको सूखी खांसी से काफ़ी रिलैक्स मिलेगा और धीरे धीरे ये पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ गाइस कि आज की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि जानकारी पसंद आई है तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट टाइम न्यू वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। टिल देन अपना ख्याल रखें। बाय बाय, टेक केयर।